ये गाय ट्रैक्टर से खेत की जुताई करती है और फिर आलू की खेती करती है। फिर गाय आलू की फसल को पानी देती है। अब फसल बड़ी हो जाती है, लेकिन एक दिन एक बदमाश बंदर आरी लेकर आलू के खेत में घुस आता है। बंदर आलू को इधर उधर फेंकने लगता है। यह देखकर गाय को गुस्सा आ जाती है और बंदर से लड़ने लगती है। बंदर गाय को फावड़ा से मार देता है। अब गाय पुलिस को कॉल करती है। पुलिस आती है। गाय पुलिस को सारी बात बताती है। पुलिस गाय की बात मान लेते हैं और फिर बदमाश बंदर को गिरफ्तार करके ले जाते हैं।